warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. As-salatu was-salamu ala rasulihi al-kareem al-ameen. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi wa azwajihi اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله شاهدا
صدق الله مولانا العظيم درود پاک اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله انتہائی قابل عزت و قابل تکریم بہت ہی زیادہ عالی مرتبت عالی منصب معزز و محترم علماء کرام ثنا خان شیریں لساں دور قریب تو اس خوبصورت بزم نے اندر تشریف فرما سارے عشاقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم معزز بزرگو دوستو عزیزو قابل عزت و قابل تکریم ماؤ بہنو بیٹیو الحمدللہ سمہ الحمدللہ اللہ رب العزت نی ذات نا میں آپ حضرات مل کے جتنا شکر ادا کریے کم میں کم میں کم میں بہت تھوڑے اس ذات نہ شکر کیوں نہ ادا کریے جس پاک ذات نے اکمل ذات نے اعلی ذات نے عرفہ ذات نے ماں بھی تساں بھی اس ٹھنڈے موسم وچ تے چھٹی نے دین بہت سارے کام ہے بہت سارے معاملات ہیں لیکن سارے منقطع کرنے ہویا مصروفیات ترک کرنے ہویا خالصتاً اپنی رضا واسطے اپنے رسول لی خوشنودی حاصل کرنے واسطے کچھ گھڑیاں واسطے اس پاک گھر مسجد شریف نی عمارت نے اندر حاضر ہونے نی ذکر خیر کرنے نی ذکر خیر سننے نی ہمت و توفیق نصیب فرمائے تمام تعریفاں حمداں ثناواں اللہ واسطے جو میرا آپ دا تمام عالمین رب حاکم مختار رزاق رحیم کریم علیم بذات صدور جس نے قبضہ قدرت وی ساری کائنات ہر کوئی اس نہ محتاج او کسی نہ محتاج نہیں ساری دنیا دینا اللہ ساری دنیا دینا کسی کو لو لینا نہیں کریم کیسا سخی کیسا مہربان کیسا بندہ بندے کو لو منگ سنے نا جی ایک واری چاہ دے سی دوبارے منگسو شاید تیر بارے منگسو نہ نے دینا سکا برا بھی زمانے بھی جی سنگ جمعا اکی ماغ نے پیٹے جو نکلے ایک پیو نہ نطفہ ایجڑا فی زمانہ جا رہا مادہ پرستی نہ خود غرضی نہ لالچ نہ ہرس نہ چنگے بھی ہیں سارے ایکا جائے نہیں ہیں جڑے چنگے ہیں اللہ ہونا اور چنگا کرے لیکن میں فی زمانہ عرض کر رہا سکے براہو کل بھی دوبارہ منگ سے نہیں دینا اگر دیسیا بھی تزلیل کر کے رسوا کر کے دیسیا تا بنیا سنا کے دیسیا لیکن آ سونے محمد کریم نے رب نشان تک اللہ خالق مالک رازق وحدہ لا شریک آخنا ہے میرے بندے بندے کو منگ سے نا پہلی گل دیسیا ہی نہیں اگر دیسیا بھی ذلیل کر کے دیسیا ناراض ہو کے دیسیا آ میرے کو منگ میں ہو وہاں جڑا نہیں منگنا اس تے ناراض ہونا جڑا بار بار منگنا اس تے خوش ہونا محبت نال کہہ دیو سبحان اللہ اصل قصور تہاڈا بھی کوئی نہیں کیونکہ
कम अज कम चार पांच घंटे हो गए फारग हो गए हर पास जी गिला थोड़े कोई नहीं हकीकत जी ता अल्लाह अकबर अल्लाह आप इज्जत दे खुदा खुश रखे जी। तो मैं ता दोस्तों गुजारिश की थी कि रला मिला काम करो पर ये इनाम भाइया इमरान नानी सारे सगे इनको आखिर ते खिताब हो गए तो अक्सर होना ही जी जी हाँ पाकिस्तान हो या बरतानिया हो या यूरोपियन हो ठीक है जी ता कौम हर को जो वफारे हो जानी थे हम उस्ताद ना खिताब करा दे ठीक है अच्छा तब लेकिन नहीं अजय फारग ना हो अजय लंगर बाकी है जी हाँ जी ओ लेकिन वो जिस्मानी लंगर है जी जिसम तवाना करने वास्ते इमरान भाई आए ना आए तो दिता भी नहीं बाद भी ओ तरोताजा करने वास्ते ताकत वास्ते ते ए मैं जड़ा तुसा सैयदनी निगाहे करम नल फैजान नल गोलड़े ने ताजदार ने मेहरबानी ते इनायत नल जड़ा मैं तुसा लंगर पेश करन लगा ये रूहानी लंगर है जी ए तुहाडी रूहां ताजा करसी जी जी रूह जिंदा करसी थकने हो ना बंदा बीमार हो जाए ना रोटी ज्यादा ना खा के मैदा खराब हो जाए और कई बीमारियां होनिया डॉक्टर को बहना हो फिर आखना मुझे जदीद इलाज हो गए वो ना यार मूली खादा कर ए माल्टे खा मेरी तजाबियत हो गई या जरा वाश हो गई ठंडा कर ऐसा है जी तो ये जिन्होंने दिला जंग लग पा ना एक कल्ब जड़ा ए जंग लूदा हो गया कम नहीं पे करना परेशानियां पुंग हो गई है जी दिल किधरे लगना नहीं पिया सारा कुछ होने ने बावजूद भी उन्हें मैं गुजारिश कर सा कि इसा तरोताजा करने वास्ते और कोई फकी ते दवाई ना घिनो बस अला बिजिक्र अल्लाह तत्मईनुल कुलूब अल्लाह ना जिक्र अल्लाह ने रसूल ना जिक्र इंशाल्लाह तरोताजा हो वैसे बिल्कुल हैप्पी हो वैसे बिल्कुल फ्रेश। तो मैं अर्ज कर रहा कि अल्लाह ना आ मेरे को मांग बंदा दे के शर्मिंदा भी करना ही जलील भी करना ही मैं वो जात हाँ जड़ा अपने बंदे हाँ देना भी हाँ और उसने पर्दे भी रखना चाहिए अल्लाह अल्लाह तक सारे ने पर्दे रखे ऐ तक हूं मैं कितना मौजूद बन के बैठा सिद्दीकी साहब जी गोल्डा श्री नाल तलक ने पिंडी तो आए पिछे हवाई इलाका अटक ने जी बड़ी चंगी आवाज है मोबाइल सुनने हैं जी सीढ़िया है पाक ये दस्तार कितना मौजूद तुम कितने मौजूद बन के बैठे हुए हो अंदर अंदर भी गल ना तुसा पता मेरे बारे च ना मां साढ़े बारे च पता अगर पता लग बजे ना एक मिनट ना लाओ आपको होनी मौलवी इजाजत चढ़ो हाँ हकीकत अंदर की फिल्म तुसा कोई पता नहीं मेरे बारे हूँ कल मैं मार गया सवेरे फिर मुड़ गया तुसा के पता मैं राज के करने रहा राती के कीता कक मां थोड़े बारे कोई पता नहीं सक्का फिरा जनानी सब तो तको जिन्हें पिछे ऐ दिया पुत्रा पिछे मुल्क छोड़ने आ नगर नगर गली गली फिरने जनानी या पता लाग मजे वो भी होने आपसी चल दौरा जो बार कर सी दरवाजे निकल लेकिन तक तो सारा कुछ तक ना दियो नहीं पता जनानिया नहीं पता माऊ पियो नहीं पता उस मालिक का पता सारा कुछ तक ना पे मेरा बंदा के पे करना सारा कुछ तक के फिर भी पर्दे पाए बस पर्दे पाए बस मेरी तेरे आगे इज्जत रखी हुई तेरी मेरे आगे रखी हुई मैं ये जितने भी उलमा बैठे हैं ये मेरे दाएं तरफ बैठे हैं मेरे बाएं तरफ बैठे हैं ये मैं इनके सामने कुछ भी नहीं हूँ बिल्कुल बिल्कुल अदना सा बहुत छोटा सा मैं इंसान हूँ आप भी मुझसे आप ये तो उलमा है इनका तो मकाम ही बड़ा आपसे भी गुजारिश करूंगा कि उलमा की कदर किया करें ये नहीं कि बारो कोई मेहमान मौलवी पीर आ बजे उसे चाह भी नहीं हो लेकिन जो अपना मकामी उस्ताद है नमाज पढ़ाते हैं बच्चों को पढ़ाते हैं वो ज्यादा हुजूर किबला आला हजरत ताजदारे गोड़ला आले रहमत एक मकाम पर तशरीफ ले गए लोगों ने कहा हुजूर नमाज का टाइम हो गया नमाज पढ़ाएं आपने कहा आपके उस्ताद कहाँ हैं इमाम साहब उनको बुलाएं
ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਪੀਰ ਹੋ ਇੰਜੋ ਫਲਾਣ ਫਲਾਣ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਉਸ ਪਿੱਛੇ ਪੜ ਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੜੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਾਬਲ ਇਤਰਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜ ਟਾਈਮ ਤੁਸਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਦਬ ਉਲਮਾ ਕਹੀਏ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਉਸਕਾ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਛਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਰ ਲਾਣਾ ਤਾਂ ਉਹ ਬਾਰਾ ਆਲਮ ਹੈ ਯਾ ਇਹ ਬਾਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਉਲਮਾ ਕਾ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਕਦਰ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੈ ਆਪ ਜੋ ਬੈਠੇ ਹੈ ਗੁਲਾਮਾਨ ਰਸੂਲ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇ ਤਾਂ ਆਪ ਹੀ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਇਕਬਾਲ ਆਖਿਆ ਕਿਸੇ ਫਟਿਆ ਪੁਰਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਚ ਹਕਾਰਤ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਨਾ ਤੱਕ ਹੋ ਸਕਣਾ ਗੋਦੜੀ ਵਿੱਚ ਲਾ ਲਿਓ ਹਾਂ ਜੀ ਕੀ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਬਿਹਤਰ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਲਮਾ ਕੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਮੇ ਪਹਿਲਾ ਆਪਕੋ ਪੈਗਾਮ ਇਹ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਅੱਲਾ ਮਾਲਿਕ ਹੋ ਕਰ ਖਾਲਿਕ ਹੋ ਕਰ ਵੋ ਮੋਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਮੋਹਤਾਜ ਹੈ ਵੋ ਮਾਲਿਕ ਹੋ ਕਰ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਕੇ ਪਰਦੇ ਡਾਪੇ ਹੋਏ ਡਾਪਾ ਹੁਆ ਹੈ ਮੁਝੇ ਔਰ ਆਪਕੋ ਰਸਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ ਪਰਦੇ ਨਹੀਂ ਉਠਾਤਾ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਆਪ ਬੰਦੇ ਹੋ ਕਰ ਮੋਹਤਾਜ ਹੋ ਕਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਰਦੇ ਨਾ ਚਾਹੇ ਕਰੋ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਪੈਗਾਮ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਮਿਲਾਦ ਨੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਜੀ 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 ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯੂਰਪੀਅਨ ਨਾਤ ਫਰੋਗ ਤਸ਼ਹੀਰ ਇਹ ਇਜ਼ਹਾਰ ਇਹ ਕੌਂਸਲ ਵਾਲੇ ਜਵਾਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾ ਪੈਗਾਮ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਉਲਮਾ ਸੇ ਪੁੱਛੇ ਇਹ ਜੋ ਹਮ ਪੀਠ ਕੇ ਪੀਛੇ ਗਿਬਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮਹਿਫਲ ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਸੀ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਕੇ ਟੁਰ ਵੈਸਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਪਿੱਛੋਂ ਮੇਰਾ ਚੋਲਾ ਚਾਵਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ ਮੌਲਵੀ ਇਹ ਜਾ ਇਹ ਜਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜਾ ਪੱਟਾਂ ਮਾਂ ਦੱਸੋ ਕੀ ਅਸਾਂ ਕਰਕੇ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਆ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਸ ਗੀਬਤ ਕੀ ਹੈ ਬਦਖੋਈ ਕੀ ਹੈ ਚੰਦ ਲੋਕੋ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ ਖੁਸ਼ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਦੋਸਤੋ ਕੇ ਲੀਏ ਉਸਕੀ ਮੈਨੇ ਬਿਲਾ ਵਜ੍ਹਾ ਬਾਤੇਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਔਰ ਤੋ ਮੈਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਝੋਲੀ ਗੁਨਾਹੋਂ ਸੇ ਭਰ ਲੀ ਉਸਕਾ ਮੈਨੇ ਨੁਕਸਾਨ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਇਸ ਗੁਨਾਹ ਸੇ ਬਚੇ ਇਹ ਗੀਬਤ ਕਰਨਾ ਬੋਤਾਨ ਤਰਾਸ਼ੀ ਕਰਨਾ ਸੁਣੀਏ ਯੇ ਈਮਾਨ ਕੋ ਨੇਕੀਓ ਕੋ ਐਸੇ ਖਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਕੜ ਕੋ ਅੰਦਰ ਸੇ ਗੁਨ ਕੀੜਾ ਖਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇਖਦੇ ਨਾ ਲੱਕੜ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅੰਦਰ ਸੇ ਫਾਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਜੀ ਉਹ ਪਾਵੇ ਵੇਚਣੇ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹ ਲੱਕੜੀ ਨੇ ਪਾਵੇ ਪੀੜੀਆਂ ਚਰਪਾਈਆਂ ਨੇ ਤੱਕਣੇ ਹੋਣਾ ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਤੱਲੋ ਇਹਨੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਆ ਉਹ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮਾਈ ਉਹ ਕੋਈ ਪੰਜ ਦਸ ਪੀੜੀਆਂ ਉਸ ਚਾਹੀਆਂ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਨਹਾਉਣਾ ਨੇ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਜੀ ਇਹ ਜੀ ਫਲਾਣੇ ਪੈਸੇ ਕਿੰਨੇ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਜੇ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ 35 ਕਿਲੋ ਅਲੋ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਿਉਂ 40 ਕਿਲੋ ਆਣੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਖੁਦ ਗਲਤ ਕਰਨੇ ਆ ਫਿਰ ਆਣ ਜੀ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਮੰਗਣ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨੇ ਨੇ ਬਈ ਕਿਲੋ ਫਾਲਤੂ ਪਾਏ ਜਮਾਂ ਵੀ ਕੁਝ ਦੇ ਖੁਦ ਪਾਬੰਦੀ ਕਰੇ ਇਨਸਾਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਪਕੋ ਜੁਮਲਾ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਬੈਠੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਪਰ ਕਿ ਤੁਝੇ ਕਿਸੀ ਅੱਛੀ ਆਦਮੀ ਕੀ ਤਲਾਸ਼ ਹੈ ਸੁਬਹ ਤੂੰ ਨਿਕਲਾ ਹੈ ਪੂਰਾ ਨਾਰਵੇ ਤੂੰ ਘੁੰਮਾ ਹੈ ਡੈਨਮਾਰਕ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹਾਲੈਂਡ ਚਲਾ ਗਿਆ ਬਰਤਾਨੀਆ ਚਲਾ ਗਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਚਲਾ ਗਿਆ ਕਿ ਵਾਂ ਬੜੇ ਪੀਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜੀ ਵੱਟਾ ਪੱਟੋ ਤੇ ਪੀਰ ਤੋ ਮੈਂ ਕਿਸੀ ਅੱਛੇ ਆਦਮੀ ਕੋ ਮਿਲੂ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਤੁਝੇ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹਨ ਰਾਜਾ ਹੋਰੀ ਵੀ ਇਹ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇਹ ਟਿਵਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇਹ ਜਨਾਬ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਖਰਾਬ ਤੁਝੇ ਲੱਗੀ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਥੱਕ ਹਾਰ ਕੇ ਤੂੰ ਬੈਠ ਗਿਆ ਤੁਝੇ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਗਮ ਨਾ ਕਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਚਲ ਐਸਾ ਕਰ ਖੁਦ ਅੱਛਾ ਹੋ ਜਾ ਕਹਿ ਦੀਜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੋ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੱਦਾ ਤਾਂ ਆਪ ਚੰਗਾ ਹੋ ਵਾਂ ਜੇ ਤੈਨੇ ਚੰਗੇ ਹੋਣ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਣਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੁਝੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਢੂੰਡ ਰਹਾ ਹੈ ਖੁਦ ਅੱਛੇ ਬਣ ਜਾਏ ਆਪਣੀ ਇਸਲਾਹ ਕਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇ ਉਹ ਪਾਵੇ ਵੇਚਣੇ ਵਾਲਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੌਜੂ ਤੇ ਆ ਰਿਹਾ ਪਾਵੇ ਵੇਚਣੇ ਵਾਲਾ ਨਾ ਫੇਰੀ ਵਾਲੇ ਪਿੰਡ ਥਾਵੇਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਰੱਖ ਉਹ ਫੇਰੀ ਪੇ ਲਾਵੇ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਪੇ ਦੇਵੇ ਵੀ ਪਾਵੇ ਲੈ ਲਓ ਪਾਵੇ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਇਹ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਰਹਿ ਗਏ ਤੇ ਚਾਹ ਗਿਨੋ ਟੈਮੇ ਨਾਲ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰ ਗਾਖ ਲੱਗਾ ਪਿਆ ਨਾਲੇ ਡਰਾਵਾ ਵੀ ਦੇਵੇ ਬਈ ਬਿਹਤਰ ਚਾਹ ਗਿਨੋ ਲੈ ਲਓ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਗਿਨੋ ਚੰਦ ਦਿਨ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਪਿਆ
इसलिए बचे बचे हम सब यहाँ नबी अलैहिस्सलाम के मीलाद का बहाना बनाकर, हुजूर की नात का वसीला बनाकर, अपने आका और मौला के गुण गाने के लिए यहाँ आए हैं। और मकसद ये है कि ये सारे एहतिमाम के सदके हम सब पर अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए। ये जुमे के खिताब भी मैंने ये सिलसिला शुरू किया था और मैंने वादा किया था कि इसी दुआ के सिलसिले में, क्योंकि आगाज ही हुआ था इससे आगे मैं शुरू करूंगा। तो अल्लाह वो अल्लाह जो सारे आलमीन का पालनहार है, जिससे नबी रसूल पीर फकीर पैगंबर कुतुब अब्दाल सब मांगते हैं, सब उसकी बारगाह में इल्तिजा करते हैं। और वही मालिक, वही खालिक, वही राज़िक अल्लाह वहदहु ला शरीक ये ऐलान कर रहा है, मुनादी कर रहा है, दुनिया वालों सुनो सुनो, जिसकी खातिर मैंने अपनी रबूबियत को जाहिर किया है, सुनो दुनिया वालों, वो मेरा रसूल, मैंने उसे दुनिया में मबऊस कर दिया है, जिसके नूर को मैंने अव्वल बनाया, अब मैंने लिबासे बशरियत में उसे दुनिया में उसका जहूर मैंने कर दिया है, कर दिया है। ये कुरान है, कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लकद जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मानितुम हरी अलबत्ता ताकीक आया तो अडे विचो आया, परेशान हो आया तो अडे विचो आया, औलादे आदम चो आया, वालिद दा नाम जुनाबे अब्दुल्ला, अम्मा दा नाम सैयदा आमना पाक, दादे दा नाम अब्दुल मुत्तलिब, कबीला बनू हाशम दे अंदर आया, वादिये मक्का दे अंदर आया, रब ने किया मैं भेजिया वे मैं भेजिए, खबरदार भेजिया तुहाडे विचों वे आया तुहाडे विचों वे, अल्लाह रहमान पिया कहंदे बेअदबी जुमलिया विच कोई कमी पेशी होवे माफी चाहने मफहूम बयान कर रहा वा, रब ताला ने किया भेजिया तुहाडे विचों में पर तुहाडे जिया नहीं भेजिया, भेजिया मैं तुहाडे विचों ही है विचों ही, मगर तुहाडे जिया नहीं भेजिया, आला जमात बेहतरीन कबीला वड्डे हसब नसब वाला उच्चिया शाना वाला अजमत वाला रिफत वाला, ओए लोगो इस तो पहला भी मैं नबी ते रसूल भेजे, तिलकर रुसुलु फद्दल्ला बादहुम अला बाद मिनहुम मन कल्लम अल्लाह, बाजिया नु बाजिया ते फजीलत दिती, उना विच कोई ओ भी है जिदे नाल मैं डायरेक्ट कलाम भी कीते, मगर ना ना हद खत्म नहीं होई, उना विच कोई ओ भी है वराफा बादहुम दरजा, सुनियो सुनियो ना भेजिया तुहाडे विचों मगर तुहाडे जिया नहीं भेजिया, आला जमात अल्लाह रहमान पिया कहंदे, हुण सुनियो ना आण वाला नबी खुद की पिया कहंदे, रहमतुल लिल आलमीन नबी ने फरमाया गुलामो आना, जरा मैं तुहानू अपना मीलाद सुनावा, कायनात दे वाली दे लब खुले, सहाबा पाक दा मजमा वे
सरकारे मदीना ने फरमाया, अल्लाह पाक ने जनाबे आदम अलैहिस्सलाम नूं पैदा फरमाया, आदम दी औलाद विच अल्लाह ने अरब अजम पैदा फरमाए, रब ने अजमा विचों अरबा नूं फजीलत दित्ती, अल्लाह ताला ने अरबा विचों बनू कुरैश नूं, बनू कुरैश विचों बनू हाशम नूं, कमली वाले करीम नबी ने फरमाया जिवें आदम दी औलाद विच सब तो बड़ा फजीलत वाला कबीला कबीला बनू हाशम है, अल्लाह ने मैं मुहम्मद नूं उस कबीले विच मबूस फरमाया। रसूलुल्लाह ने अपनी आमद दा खुद जिक्र फरमाया। और सुनियो सुनियो ना, सुनियो सुनियो ना, मुमकिन है मैं अर्ज कीते उस आदाब दे मुताबिक जुमले ना पंजाबी ये बेअदबी ना समझियो। रहमतुल आलमीन नबी दी अम्मा पाक सैयदा तैयबा ताहिरा आबदा जाहिदा हजरत आमना पाक फरमाउंदियां ने, लोगो सरगी दा टाइम है, सरगी दा टाइम है, मैं की वेखिया वे, रब ने मैनू चल जिया पुत्र दिता है, तकन विच इंजी है जिवें आम इंसान दा बच्चा होंदा है, दो हाथ ने, दो पैर ने, दो अखां ने, जी जी मेरे वीरो सुनियो ना, जिसामत इंसाना वाली है, माई साहबा अंदर दी गल दसो ना, रहमतुल आलमीन नबी पाक दी अम्मा पाक फरमाउंदियां ने, तकने विच लिबासे बशरियत विच आए, लेकिन कसमे पैदा करन वाले दी अंदर दी गल है, वे खराज मिन्नी चार उमरे कीते ने, पांच उमरे कीते ने, ओ तेरी मां मेरी मां दो उमरे करके झूठ ना बोले, मैं उस मां दी गल पिया करने जिदी गोद विच रब ने अपने हबीब दा नजूर फरमाए, रहमतुल आलमीन नबी आए ने उस मां दी गल कर रहे हैं जिस मां तो कायनात दियां सारियां मावां वार दित्तियां। हुजूर दी अम्मा पाक आए हाय सरगी ना टाइम, सरगी सुनियो सुनियो जी, सरगी ना टाइम, रहमतुल आलमीन नबी दे दादा जी फरमाउंदे ने, वसैल कोई नहीं, पैसा कोई नहीं, जदीद जमाना नहीं, लिबर्टी अस्पताल कोई नहीं, एम्बुलेंस कोई नहीं, जी जी वादिए मक्का वे नाखस्ता हालत है, गरीबी दा आलम है, अल्लाह पाक दी कुदरत, जनाबे अब्दुल्ला दा विसाल हो गया है, रब ताला सैयदा आमना नूं औलाद देण वाला है, बाबा जी कहिंदे मैनूं पता है घड़ी औरत ते मुश्किल दी घड़ी होंदी है, मैं परेशान हो गया, पता नहीं होवेगा कि आमना दा सिर ताज भी सर ते कोई नहीं, बाबा जी फिर की होया, फरमांदे ने मेरी उम्र भी बहुत ज्यादा है, हालात भी कुछ अच्छे नहीं है ना, मैं वेखिया करा की रात मैं अपने बिस्तर तो उठिया और मैनू कोई दरवाजा नहीं मिलिया, मैं अपने घरों उठ के सीधा रब दे बूहे आ गया, अल्लाह ने बूहे, तुसी भी अल्लाह ने बूहे आया करो जी, आया करो संगियो, मेरी आप अगे गुजारिश है, अल्लाह पांच टाइम उबराना ने, कितने टाइम जी, पांच टाइम, उसा क्या मेरी बारगाह में झुक सजदा कर ते गुजारिश कर सा जी, मैं ता आप पीरा ने गली चो जड़ा कुत्ता लगना उसने पैरा नाल जड़ी धूड़े वो भी अफजल है, मैं उस तो भी कम तारा, लेकिन एक गुजारिश कर सा, ए मौलवियां वास्ते लगे वे ने, ओ पीरा वास्ते लगे वे ने, ओ नाथखाना वास्ते आ रहा ने, ओ टाइम कट गए इत्थे होवे या उत्थे होवे, लेकिन पांच टाइम खुदा उबरे ना एडे जिदड़ ना मैंने हकीकत जिदला नहीं मैं। अच्छा फिर परेशान भी बो मुझे दुआ करो, मेहरबानी करो, आपो नहीं करना, आपो नहीं करना, गुजारिश है वालिद और जायदाद छोड़ गए, पैसा छोड़ गए, बिल्डिंगा छोड़ गए, गड्डियां छोड़ गए, मजा ले आप लफ्ज एक नहीं पढ़ना, कोशिश करनी किराए ते सारा काम हो जाए, फिर फखर नाल कहना जी सौ कुरान, सौ कुरान कितों तू दांदा भाई, उस्ताद पढ़ के दिता मजाल, उस्ताद आप कद भी पढ़े तो कितों पढ़ के दिता नाराज ना हो, सारा किराए से काम चलना,
ਅੱਬਾ ਤੈਨਾਂ ਜੰਮਿਆ ਤੋਂ ਉਸ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਤੈਨੇ ਨਾ ਤੇ ਉਸਤਾਦ ਐਡੀ ਵੇਲ ਵੀ ਤੈਨੇ ਵਾਲਿਦ ਵਾਸਤੇ ਇਤਰਾ ਪੜ ਛੋੜੇ ਸਨ ਐ ਪੁਰਾਣੇ ਉਸਤਾਦ ਬੈਠੇ ਵੇਨ ਇਹ ਸਿਆਲਵੀ ਔਰ ਅਜ਼ਰਾਹਦ ਵੀ ਫੈਟਰ ਪੁੱਛੋ ਬੰਦਾ ਯਬਕ ਵੈਨਾ ਸਾਰੀ ਰਾਤੀ ਤਰੇ ਚਾਰ ਆਵਤ ਰਲ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਬੜਾ ਔਖਾ ਪੜਨੇ ਆ ਜੀ ਆ ਕੁਰਾਨ ਪੜਨਾ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹ ਕੰਮ ਫਿਰ ਇੰਜ ਹੀ ਹੋ ਸੀ ਤੁਰ ਵੀ ਅਗੋ ਵਦ ਰੰਗ ਚਾੜੇ ਤੁਰ ਉਸਤਾਦਾਂ ਵੀ ਆਖਿਆ ਵੀ ਚਲੋ ਯਾਰ ਇਸ ਨਾਲ ਮੋਹ ਰੱਖ ਨਾ ਆਖੇ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਲੈ 50 ਕੁਰਾਨ ਤੁਰ ਵੀ ਰੁਪਈਆ 100 500 ਕੱਢਿਆ ਐ ਲੋ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਐ ਜਨਾਬ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਉਹਨਾਂ ਪਤਾ ਸੀ ਇਸ 500 ਦੇਵਣਾ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਖਿਦਮਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਇਹ ਜੀ ਪੜਿਓ ਸੀ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਉਸਤਾਦਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਪੜਾ ਮੈਂ ਇਸ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪ ਉਸਤਾਦ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਰੋਜ਼ੀ ਬੰਦ ਨਾ ਕਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਪੜਾ ਲੇਕਿਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ अपील है मेरे भाइया तेरा वालिद सी कम से कम आप भी उस वास्ते कुछ पढ़ तेने ते हक के तेरे मां बाप खुद दुआ कर अलहमदू ही पढ़ छोड़ पढ़ सही इल्तिजा कर आरजू कर अल्लाह नी बारगाह ने अंदर मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों मेरे साथियों अजीजों मां बहनों सुनो ऐ सवेरे सवेरे पाकिस्तान भी हिसाब ही होना कुछ सर्दियां माए पौड़ियां जड़ियां जी लगियां नहीं दुआ करो अल्लाह बारिश देवे पाकिस्तान बहुत जरूरत है जिम्मेदार लोग कम हैं जेडे बराने इलाके ने इत्थे दा अल्लाह ना करो मैं रुकनी नहीं तब मैं अर्ज कर रहा हूं तक हूं सवेरे सवेरे मुंह अंधेरे ए नारवे ना वैसे भी मशहूर है दयाड़ बहुत घाटे तब मामा बहना तक नहीं ना फजरी सर्दी में जनाब उठनिया बच्चा तैयार करके स्कूल वास्ते मैं उस माँ को बहन को बेटी को उस भाई की बीवी को सलाम पेश करता हूँ जो सुबह बच्चों के लिए खामद के लिए बेटियों के लिए उठती है लेकिन सबसे ज्यादा तरजीह देती है वो अपने रब के लिए उठती है कि मैंने अल्लाह की बारगाह में सजदा देना है इसलिए मैं गुजारिश कर रहा हूँ आपसे कि बंदों के लिए अगर हम इतना एहतमाम करते हैं तो कम अज कम अल्लाह के लिए आए हाय एक जुमला शेर याद आ गया जी शौक वाले हजरात वास्ते हजरत इकबाल डॉक्टर इकबाल रहमतुल इकबाल कहंदे ये एक सजदा जिसे तू करा समझता है ए अल्लाह के बारी ये एक सजदा जिसे तू करा समझता है हजार सजदों से देता है आदमी को निजात ਦਿਹਾੜੀ 50,000 ਕਰਨਾ ਬੰਦਿਆਂ ਕੇ ਤਕਰੇ ਨਾ ਝੂਠੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਆਸ ਪੂਰਾ ਗਿਰਾ ਹਾਜੀ ਰੋ ਕੋਲ ਤਾਂਗੇ ਮੈਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕੋਈ 2-400 ਜੇ ਕੋ ਜੁਕਟ ਰਾਜੀ ਹੋਰੀ ਇਹਵੇਂ ਝੂਠੀ ਤਾਰੀਫ ਝੂਠੀ ਇਤਨੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੋ ਰਸੂਲ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾ ਬੰਦੇ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਕਹਾ ਕਿ 50 बंदों के सामने तो जो दिन को झुकता है उनकी तारीफें झूठी करता है अगर तू एक रब के सामने झुक जा तो ये 50 झूठे जो सजदे हैं इनसे तेरी जान छूट जाए अल्लाह के सामने अल्लाह के सामने जी जी मेरे वीरों मैं की अर्ज पिया करना है मेरे करीम नबी दे दादा जी फरमान ने हालत बड़ी खराब है मैं उठ पिया उठ के अल्लाह दे बूहे चला गया बैतुल्ला चला गया दरवाजे दे सामने खलो के आप दे दादा जी रोन लग पे अर्ज पे कर दे ने मेरे या रब्बा मेरी आमना दी खैर होवे माई सेवा वास्ते ओ जड़े बाबे सोरे दुआ कर रहे हो नुआ वास्ते मुबारक ने सरकार दे दादा जी दुआ पे कर दे ने मेरे या रब्बा सैयद आमना दी खैर होवे रोंदिया रोंदिया सरकार दे दादा जी फरमाते ने मेरी अख बंद हो गई अचानक मेरी अख खुली मैं की वेखिया बैतुल्ला दे दरो दीवार मस्ती नल पे झूमदे ने इन पता पिया च लगदा जिवें खाना काबा सैयदा आमना दे हुजरे वल पिया झुकदा वे मैं हैरान हो गया हो की गया वे बैतुल्ला नू सारी दुनिया काबे वल झुके काबा सैयदा आमना दे हुजरे वल झुके बाबा जी हैरान हो गए क्योंकि मुतवली है ना बैतुल्ला दे रखवाले है आन वाले मेहमाना दी तवाजो करन वाले सन ए मस्जिद कमेटी तो खदीब तो ज्यादा मस्जिदा कौन जानना बाबा जी कहने मैं खानदानी रखवाला बैतुल्ला दा मेरे तो ज्यादा कौन जानदा वे पहली बारी मेरिया नजरां ने बैतुल्ला नू झुमदिया वेखिया मैं ताजब विच हो गया पुछया ओ की गया वे
दीवार चो ओ प्यारे मतुल मुतलिब हैरान होना दी जरूरत नहीं ताजबित पहन दी जरूरत नहीं बेशक सारी दुनिया दा काबा मैं वा पर मेरी खुशी दी वजह वे अज मेरा काबा भी दुनिया उत्ते आ गया फरमाया आज मेरा काबा दुनिया उत्ते आ गया आज आ गया वे सोना आज आ गया वे अब्दुल मुत्तलिब तक ना मैं अल्लाह वास्ते बनाया गया मैं भी पाक मेरा मालिक भी पाक मेनू बनाने वाली जोड़ी भी पाक हजरत जनाबे इब्राहिम खलीलुल्ला इस्माइल जबीउल्ला मेनू बनाने वाले भी पाक ने तेनू याद होवेगा अब्दुल मुत्तलिब जो मेरी तामीर पई होंदी सी इंतजार
सुनियो सुनियो ना, बड़ी कमाल दी गल की थी। आप फरमांदे ने, आप की फरमांदे ने, नसीर अपनी कोशिश नहीं काम आती। ए बाबा जी भी जिंदाबाद, ए बाबू जी ने मुरीदन, ए बाबा भी जिंदाबाद, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह कबूल फरमा, अल्लाह नसीब करे। अच्छा सुनिए क्या कह रहा हूं के बिस्मिल्लाह, ए जोरी नी गल ने जी, मदीना पाक भजने आली, पैसे नहीं भी नहीं, देखो ना पाकिस्तान तो चलो गरीब लोग औखिया ने, तुसा वास्ते तो कोई मुश्किल नहीं, बरतानिया भी मैं कई बार गया, उन्होंने वास्ते भी कोई मुश्किल नहीं, लोग त्री त्री तुहाडे विच भी 40-40 साल नारवे च बैठे हैं, बाहर के मुल्क बैठे हैं, पाकिस्तान साले दो बारी बैठे हो, ते वाया मदीना लगे वंजो तो कोई फर्क भी नहीं पौना, कोई फर्क पौना, लेकिन 30-40 साल में पाकिस्तान हर साल नसीब होना, लेकिन कई ये जे बैठे हैं जिन्हें अजे तक मदीना नसीब नहीं होया, तो फिर पता के लग्या के गल पैसे नहीं ते गल जोरे नहीं, नहीं गल सुने ने बुलावे नहीं है, नसीर अपनी कोशिश नहीं काम आती, बुलाते हैं खुद ताजदारे मदीना, बुलाते हैं बिस्मिल्लाह, बुलाते हैं खुद ताजदारे, और ये दूरी नहीं हद पास अदब है, एक तो तेरे सब कुछ है लेकिन दिल नहीं करता जाने को, एक वो है कि जिसके पास कुछ नहीं है लेकिन दिल तड़पता है, वो समझ ले कि दूर जरूर है लेकिन ये दूरी नहीं है, इसमें भी एक अदब की हद है, एक एक राज है जी। अब ये देखिए ना, मनफी लोग हैं ना, उलमा बैठे, ये उलमा का मसला है, आपको वैसे बात कह रहा हूँ कि ये मिराब जो होता है ना मस्जिदों में, ये बाद में बना, मिराब हो तो पहली सबके साथ मुसल्ला अटैच भी कर लें तो कोई हरज नहीं, क्योंकि मिराब बजाते खुद तफरीक है मस्जिद से, लेकिन हनफी मसलक के नज़दीक अगर आम हाल में नमाज पढ़ी जा रही है तो ज्यादा नहीं, ज्यादा कर ले तो ठीक है, लेकिन कम से कम एक किट जो है इसका पहली सब का और इमाम के मुसल्ले का आपस में फासला होना चाहिए, ये तफरीक है ख़त्म कर दिया कि ये इमाम की जगह है, मुकद्दस है, अजीम है, ये पीछे मुक्तदी है, ये मैं बात मसफिका की बात कर रहा हूँ, तो वो जो दूरी है ना इमाम के मुसल्ले में और सब में, वो ये नहीं है, इसको कोई और नज़र नहीं, सिर्फ ये है कि ये एक अदब की हद है, इमाम और मुक्तदी का एक मकाम होता है, ये दूरी नहीं हद पास अदब है, इधर मैं उधर ताजदारे मदीना, इधर मैं उधर ताजदारे मदीना, मदीना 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 मदीना। सुनियो सुनियो ना, मैं अगली गल भी करने मुड़ के आवांगा, सरकार दे दादा जी फरमांदे ने जदों बैतुल्ला चो आवाज आई मेरी खुशी दी इंतहा ना रही, मैं दौड़िया दौड़िया बैतुल्ला चो सैयदा उन्हां दे बूहे चला गया, जदों माई साहिबा दे दरवाजे ते पहुंचे दस्तक दित्ती अंदरों आवाज आई मानंता कौने, बाबा जी मिठी जई बोले बोले आना अब्दुल मुत्तलिब, मैं अब्दुल मुत्तलिब हां, अंदरों प्यारी जई आवाज आई बाबा जी मुबारक होने अल्लाह ने जन जिया पोतरा दिता वे, सुनियो बाबे दादी ओ जिना रब पोतरे दिते मोहब्बत नाल कह दियो सुभान अल्लाह, मेरे नबी पाक दे दादा जी दी खुशी दी इंतहा ना रही, जदों दरवाजे ते पहुंचे पता चलिया अंदर गए वेखिया इंज पता पिया लगदे जिवें आसमाना दा चन्न जमीन ते उतर आया वे, अल्लाह ने सैयदा आमना दी गोद हरी फरमाइए, ओ लोगो मैं कहदिया मुकद्दरा वाला रब दे नूर दा ज़हूर मेरे घराने विच हो गया वे, सरकार दे दादा जी ने ऐलान करवा दिता, ओए मक्के वालो, ओ बिरादरी वालो, गिरदो नवा वालो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, रब ने अब्दुल्ला दे घर बूटा लाया वे, अल्लाह ने
करम कीते मैं सोने दा हकीका करांगा रोटी देंगा लंगर पकावांगा सरकार दे दादा जी ने दुंबा जिबा कीता अरबी नसल दा दुंबा लेला पंजाबी च लेला समझने हो ना लेला सरकार दे दादा जी ने दुंबा जिबा कीता रोटी बड़ी प्यारी गोश छोटा बड़ा प्यारा बिरादरी ने खादा उन्हें किया यार अब्दुल मुत्तलिब बड़ी चंगी रोटी दिती आ रोटी बड़ी चंगी दिती आ ए दसना पोतरे दा ना की रखिया ओ मेरे संगी पीछे बैठे हैं जी बुजुर्ग खान वाले तो सभी रोटी उधर चंगी दी थी जी बिस्मिल्लाह संगी बैठे ना होटल उलमा ने बड़ी खिदमत की थी जी सुनियो सुभान अल्लाह हाय हाय सोने दा ना बिरादरी पूछनी ना भाई बच्चे ना की ना रखने हुण अगली गल सुनियो सरकार दे दादा जी फरमांदे ने लोगो मैं कौन होना वा ना रखण वाला ना ते भेजण वाले ने रख के भेजिया वे जिदा मतलब हमेशा तारीफ कीता होया वडियाया होया उच्चा बुलंद वाला अरबा विच इहो जिहा ना पहले किसी का कोई नहीं भला ना ते ता होवे आ ना जे कोई ना वाला होवे आ ता लोक ता चबित पै गए हैरान हो गए कुछ मुंह आपस में जुड़े यार अब्दुल मुत्तलिब बड़ा वखरा जिया डिफरेंट जिया अजीब जिया नवा जिया ना रखिया भी सरकार दे दादा जी बोले ओ लोगो अजे सोने दा तुहानू ना पिया नवा लगदा है ऐ तकियो ना जू जू जमाना गुजरेगा सोने दी हर अदाई वखरी होवेगी अजे ता पहले तुसा ना पिया नवा लगना इसना कि अरबा विच इहो जिहा ना कोई नहीं सुनियो ओए लोगो अल्लाह ने पुत्र पोतरे तुहानू भी दित्ते ने मुबारक होने अल्लाह ने औलाद तुहानू भी दित्ती है मुबारक होवे जिन्हां नहीं दित्ती अल्लाह नबी दे मिलाद दा सदका उन्हां मामा दी गोद भी हरी कर देवे उन्हां भाइयां दी जिहड़े शादी शुदा ने तमन्ना लैके बैठे ने सरकार दे दादा जी ने फरमाया लोगो अल्लाह ने पुत्र पोतरे तुहानू भी दित्ते ने ओह भी बोलदे ने चलदे ने खेडदे ने सौंदे ने जागदे ने लेकिन ए सोना रब ने जड़ा चन मेरे खानदान विच भेजिया है ऐ तकियो ना जदों बोलेगा लब खोलेगा इदे दंदां चो चमक निकलेगी इदे होठ हिलणगे अल्लाह फरमाएगा वन जमीज इन्ना आ कोई ना कल कौसर ए वाह
करेगा वाल कुंडल मारन की अल्लाह फरमाएगा अजे तो ना पिया नवा लगता है ऐ तकियो ना जू जू जमाना गुजरेगा इस ना वाले दी हर अदाई वखरी होवेगी हर अंदाजी निराला होवेगा आए सुभान अल्लाह हुजूर किबला पीर नसीर की फरमांद ने अलै रहमत की फरमांद ने आ फरमांद ने वाह किस्मत गल किस्मत नहीं ने भाई वाह किस्मत जिदे सारे उत्ते कमू यकताई दा ताणिया कमली वालिया तेरे जिया मुकदरा वाला ते मामा ने घट जने सिर्फ गोलड़े वाला पीर नहीं पिया कहंदा ए मेरे नारवे दे जय्यद उलमा ए पाकिस्तान दे उलमा ए पूरे यूरोप दे उलमा आप शाकां ने रसूली पै कहंदे मेरे तो पहला नबी दे नाथाना ने पढ़िया मस्जिद नबी शरीफ कमली वाला पिया सुन दे हजरत हसन अर्ज पै करदे ने या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह मेरिया नजर ने आज ती कर तेरे जिया हुसीनो जमील नहीं तकिया मैं तर्जमा कर अपनी नातना कमली वालिया मेरिया नजर किवें तकना क्योंकि तेरे जिया किसे माऊ ने पुत्र जमया ही नहीं। अच्छा अगली गल सुनियो अर्ज कर देने कमली वालिया अल्लाह ने आप नू हर ऐब तो पाक पैदा फरमाए हबीबी या रसूल अल्लाह मेरा दिल कहंदे मेरा दिल कहंदे ऐ सुनियो जड़े आखरी हो जनाब ए मां सबूत दियो जी केड़ी किताब च लिखे वा जी केड़ी हदीस विच हजरत आसान केड़ी दलील दीती जी उन्हें क्या आख्या या रसूल मैं तुस अल्लाह वैया मुती मैं दे तुहाड़े दी पैगाम आया मैं तुहाड़ी जबानों सुनिया नहीं कोई उन्हें किताब ना वाला नहीं इसी को मोहब्बत कहते हैं। अर्ज करते हैं कमली वालिया मेरा दिल कहंदे मेरा की कहंदे दिल कहंदे मेरा वजदान कहंदे हबीबी या रसूल अल्लाह अल्लाह ने आप नू हर ऐब तो पाक पैदा फरमाए नाले मेरा दिल कहंदे सारी दुनिया रब ने अपनी मर्जी नाल पैदा कीती है पर कमली वालिया तेनू रब ने तेरी मर्जी नाल बनाया या रसूल अल्लाह मेरा दिल आखना तुसा बनाने तो पहले रब तुहाड़े कोलों पुछिया सी मेहनत। अच्छा हुण मां तुसीं दसो जी ऐ तक जिहड़ा ना जी मुहब्बत विच तुसीं हुज़ूर दी इवें तारीफ कर सुणे कोलो सबूत कोई नहीं आसान कोल किहड़ा सबूत है या उन्हां कोई दलील दित्ती है उन्हां भी अपने प्यार दी गल कीती ना ते गल कदी गलत होया ना हुज़ूर टोकन आ कर सुणा आसान गलत गल ना कर मैंने मोए अगे मैंने तो बड़े बड़े सोहणे दुनिया ते आए हजरत हसन तारीफ कर रहे हैं सरकार मुस्कुरा रहे आए भाई रहमत लिलआलमीन नबी मुस्कुरा रहे हैं जी जी ई गोलड़े वाला पीर भी आ कहंदा कमली वालिया तेरे जिया मुकदरा वाला मामा ने घाटे जने रीस नसीर की उस दी जेड़ा रीस नसीर की उस दी जेड़ा रबो ही ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਲਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਨਾਨੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਇਹ ਪੱਗ ਬੰਨੋ ਨਾ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੇ ਮੌਲਵੀ ਮੁਫਤੀ ਫਨੇ ਖਾਨ ਆਉਣਗੇ ਜ਼ਰਾ ਮਹਿਣਾ ਜਣਾ ਵਾਲੀ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਹੋ ਭੈਣਾਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮੇਰਿਆ ਵੀਰਾ ਜ਼ਰਾ ਪੱਫ ਬਣਾ ਲੈ ਐ ਵਾਲਾ ਨੀ ਜ਼ਰਾ ਕਟਿੰਗ ਕਰਾ ਲੈ ਜ਼ਰਾ ਖੁਸ਼ਬੂ ਲਗਾ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਵਲੀ ਮੇ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿੱਚ ਆਏ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰਾ ਹੈ ਕੱਪੜੇ ਜੁੱਤੀ ਪਾ ਨਾ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰਾ ਰਾਜਾ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਉਹ ਸੋਹਣਿਆ ਨਵੀ ਪਾਕ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਵਾਲਿਆ ਗੁਲਾਮਾ ਸੁਣਨਾ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਬਣਾਏ ਬੀਵੀ ਸਜਾਏ ਭੈਣ ਸਜਾਏ ਪਰ ਰੀਸ ਨਸੀਰ ਕੀ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਰੀਸ ਨਸੀਰ ਕੀ
मुसली जेड़ा रब ही बनया ठने यारा पुत्र याकूब नबी दे पर यूसुफ ही कोई बने गल कर देना सुनियो ना आओ ना जरा पड़ दादा जी को चले आला हजरत को जाने हजूर किबला ताजदारे गोला दी बारगाह विच बाबा जी तुसी की कहंदे हो बाबा जी कहंदे ने मेरी भी सुन लेना मैं की पिया कहने हबीबी या रसूल अल्लाह इस सूरत नू मैं जाना खां इस सूरत नू मैं जाना खां जाना खां या जाने जहाना खां कदों आख्या सुनता रह गईया राती अख लग गई सुनता वाला आ गया मेरे लिए अज सुनता नहीं पड़िया अर्ज की थी कमली वाले आ भूल गया वा नबी पाक ने किया तू भूल गया वे पर मैं नहीं भूलिया वाह मदीने वाले आका ये मंजर एवं नहीं मिलिया जी ये बड़िया औखिया मिलिया जी जी मेरे हुजूर किबला आलम हाय हाय लजपाल मेरा पीर सियाल हाय हाय मेरे आला हजरत पीर सियाल लजपाल अपने पीर और मुर्शद तोसे वाले पीर ने रंग चढ़िया पिछों मुहार दा रंग चढ़िया पीर दा हुक्म होया सियाल विच डेरा लगाया दुनिया नठी है कोलड़े आले भी नठे फेरे आले भी नठे जलालपुर आले भी नठे दुनिया नठी है जट दे बूहे दे जरा फैद लिए गौर करियो भाई जड़े पीरां ले सुनियो बड़ी कीमती गल करन लगा दुनिया नठी जी ताजदारे गोला भी कहन ते सियाल आले नजर पाई ना बांडा इस काबिल है कुछ पाओ तकने ना ही लोग उन तो मयार ही कोई नहीं रहा ना ऐ तो सीता को इतने मौलवी भी मंगाने हो उन सख्ती हो गई यूरोप में मैं तो यूरोप में तकरीबन बर्तानिया भी 98 पहली बुवारी गया उन तो मयार ही कोई नहीं लेकिन उन गवर्नमेंट कोई सख्ती ना बच्चे वास्ते भी तो सोच के दा मयार रखे ने भाई ऐ मौलवी जड़ मंगाने इमाम साहब ये उन्हें तालीम होनी चाहिए ये वो ईमान दसो मौलवी ना तो सब मयार रखा पीर ने भी कदे मजार रखे नहीं मैं अपील कर सा मैं पीरान लेकिन खुदा वास्ते हर हर आलिम पीर नहीं होता लेकिन हर पीर के लिए इलम मस्त है ये उलमा बैठे मैं मसला बयान कर रहा हुजूर किबला पीर सियाल अजपाल अलैह रहमत आए ना दुनिया न ठीक है लोग बिच कोई गंदे जेन आला भी बंदे होने न कही है क्या हो सके तक जरा पीर तक आने की करामत तक आने असा यही बनाई होनी है ना कोलो भाई मेरे हजरत साहब बगैर पेट्रोल ने मोटरसाइकिल नसाने जी कद नसाई ने हिंज पीता ने एवे भाई ये कोई पीर ही नहीं ये कोई पीर ही है या बिलायती निशान कोई कद नसा के दिने दा अच्छा अपने कोलो बनाई हो अच्छा वो बंदा गया ना उस तक क्या एक महीना रहा पीर सियाल को कुछ भी ना इस तक परेशान हो गया उसका मैं तो बड़ा ना सुने यहाँ तो इस तो कोई कद नसाई नहीं कोई वजनस कीता परेशान होके उठा ना तो हुजूर किबला आलम ने फरमाया कि गल सुन संगिया आया तो गल ये की वहना पा कुछ रुस रुस के खैर तो हो सके जी मैं तो बड़ा ना सुने भी तुम कोई शायद तकाजो मैं तो थोड़ी कोई करामत नहीं तकी आपने फरमाया महीना रहा अखे हाँ जी अखे कुछ मां लुक लुक के छप छप के भी तकना रहा पीर करे ने की बहन तो कुछ मेरे सामने भी होके तकना रहा मां नमाजा पढ़ने तकई कुरान पढ़ने तकई नमाजा पढ़ाने तकई लोगों नाल मिलने जुलने तकई उठने बहने तकई जागने सोने तकई सत दस मेरा कोई अमल रसूलुल्लाह दी सुन्नत ने खिलाफ तकई उस आके हुजूर ये तो मैं गवाही देना कि थोड़ा हर अमल रसूल की सुन्नत के ताबे है मेरे आला हजरत पीर सियाल अजपाल ने फरमाया कि तू अल्लाह ने बंदे और वत मैंने केड़ी करामत तकना छनो हूँ तू राती आवया तो मेरी टंग उथे होया मेरा सिर उथे पे होया ता मैं पीर हूँ ये हमने ये मजार रखा हुआ पीरों का नहीं जी बादशाह साढ़े हजरत साहब ने केड़ी गाले नमाज पढ़ नहीं जी नहीं साई और बादशाह नुना केड़ी वाली नमाज होनी नहीं मदीना शरीफ पढ़ने मदीना शरीफ जने ने पुत्रा बड़ा औखा बजना पैसे लगने किराया लगना और मैं पाकिस्तान हो इंजे आ रहा यार रसूल अल्लाह ने मैं जिना सयाम नहीं टिकट गिदा पैसे लाने ता इथे को जांदर नाल गल पे करे ना
अकल हाथ मार, कोई मोहब्बत नहीं भी कोई सिलसिला सिस्टम होना, तू इतना इतना लापरवाह आशिक हो गया। सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से तू बड़ा आशिक है, सैयदना अबू बकर सिद्दीक से तेरा पीर बड़ा आशिक है कि जो नमाज नहीं पढ़ता, रोजा नहीं रखता, शरीयत का पाबंद नहीं है, और फिर भी तू कहता है नहीं जी नहीं बस मसला ही कोई नहीं, हमें पार चढ़ा छोड़ सी, कितने चढ़ा सी, आप चढ़ सी तो चढ़े सी ना, शरीयत का मजाक ना उड़ाए, पीरों की तौहीन ना करे, हमारे बुजुर्गों की तारीफ पढ़े। जो ये उलमा बैठे हैं, अहले सुन्नत बैठे हैं, मैं आपसे कह रहा हूं जो सच्चा अल्लाह का वली दोस्त है, आज उसकी कब्र पे भी तू चला जा, चाहे सदियां गुजर गई हैं, उसकी कब्र से भी तुझे फैज मिलेगा। वली का मकाम ही बहुत बड़ा बुलंद है, लेकिन हम मुसीबत है कि गली मोहल्ले जड़े जनाब ए दो नंबर झूठे तवीज लिखने वाले ने उन भी तो धीरज पाए हुए, बदनाम तो ना पा छोड़ा, समझी ने। लिहाजा पीर का मयार देख, अल्लाह के वली का मयार देख, जी जी अल्लाह के वल देख। हजरत दादा अली अजमेरी को किसी दोस्त ने, ये शाहजी बैठे हैं, ये उस देश के रहने वाले, 973-74 साल हो गए दादा अली अजमेरिया हुजूर गौस पाक तो पहले गुजरे, पर्दा फरमाया, जब ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैह रहमत आए, चल कहते हैं मेरा इरादा एक दो दिन का था, लेकिन मुझे सुकून इतना मिला कि 40 दिन गुजर गए। अली अजमेरी की कब्र पर बैठे हुए जब उठे तो किसी ने कहा ये तो खुद मुर्दा है, मिट्टी में मिला हुआ, तुझे क्या मिला है इसकी कब्र से। ये कोई मौलवी का लाख नया मैनेजर झूठे ही तारीफ करने वाला न मनवा, लेकिन ये वो दरवेश कह रहा जेड़ा अपनी जिंदगी विच 90 लाख रसूलुल्लाह ने कलमा पढ़ाने वाला जी। हजरत ख्वाजे ख्वाजगा चिश्तले बहिस कहने गंजे बख्शे फैज आलमे मजारे नूरे खुदा खत्म भी करनी के आला हजरत कोल जब दुनिया गई ना जी तो मैं आख्या भांडा तकने अगे कई जनाब निगाह करम हो गई तो कई आख्या वाह भाई सियाल आ लिया असी 6-6 महीने हो गए साल साल मुठ्ठी जफी करे ते मेरे अली कल आया तो तू भांडे पा छोड़िया। आपने फरमाया मां तो इनकार कोई नहीं मैं तो सारे पे देना, लेकिन जब नजर पाना किसी ने दीवा ही कोई नहीं, दीवा है तो बूढ़ा, जे दीवा ठीक है बिच वट ही कोई नहीं, जे वट ही है तो तेल ही कोई नहीं। मेरे अली तो मैंने को लाया बनया बनाया दीवा वट पई है ही तेल मौजूद है या मैं तो सिर्फ तीली लाई है रोशन कर छोड़ा। ये सुनिए तवज्जो कीजिए, ये उस मयार के लोग हैं, उस दर्जे के लोग हैं। हाँ जी ये मंजिला हमें नहीं मिली सिर्फ जबानी कलामी जो दिया, मैं आज की तय कि वो आला हजरत का जी पीर सियाल का ये फैजान था कि मेहरली की सुनते भी गैर मुकदा कभी ना छोड़ी। ये वो है कि जब जमाने का झूठा नबी पैदा हुआ, मिर्जे आख्या मैं नबी या ताजदारे गोला आख्या गल सुना मिर्जे मैं नबी नहीं, मैं कमली वाले ने गुलामा ना गुलामा आप पिड़ी चावन गल कर। उस आख्या सूरे फातिहा शर्त रखी जी तारीफ पढ़ो मुख्तसर, मिर्जे शर्त रखी के मेरे लिए सूरे फातिहा अलहम शरीफ कि मैं भी लिख सा तुसी भी लिखियो तर्जमा मैं भी कर सा तुसी भी करे हो, जिसनी राइटिंग चगी हो सी खुशखती हो सच्चा हो सी ते मिर्जा राइटर बुम डाटे खुशखती लिखने आया उसा पता है मैं चित वैसा ताजदारे गोला जब ये खत मिला ते आपने कहा गल सुना मिर्जा छोड़ कलम नप के अगे पिछे लिखना आप पिड़े च ते कलम तू भी पिड़ भी सुटी मम्मी सुटसा इसा तू भी आखी लिख ते मम्मी आखसा लिख जेड़ा सच्चा उसी बगैर हाथ लाए उसनी कलम लिख सी। ए गल जदों मिर्जे पढ़ी रब्बे तो निकलिया लेकिन शेखपुरे तो पिछा मुड़ गया। 3 दिन आप लाहौर पाकिस्तान हिंदुस्तान तकसीम नहीं होया, 3 दिन आप इंतजार करने रह नहीं आया, नस गया अल्लाह मुसलमाना फतह दी पिड़ पटा गया। जब पिड़ पटिया ना तो एक अपना पुराना मुरीद है ये हुजूर के मेरा नसीरे मिलत भी मां सुनाई बाबा भी मुरीद है मैं बर्मिंघम तकरीर कर रहा मुफ्ती साहब वो भी बाबू जी ने उन्होंने भी आख्या जी बिल्कुल इसे तरह आप फरमाने जब मुरीद नेड़े होया ना उसका क्या हुजूर इतना अल्लाह ना करम होया कि मिर्जा आए ही नहीं ते कदे आप वंजे आ इतने पीड़ित तुसा आख्या मेरे लिए हूं हाथ ना लाओ कलम सटो पीड़ित आखो इस लिखे थोड़ी कलम लिखिया। आपने इन बाजू तो पकड़ के जंजोड़िया फरमाया सौरी न्या कट्टा किले ते जोर देना
गल मैं इवें नहीं आखी तक मेरे लिए ना पिछकोरे मेरा खानदान केड़ा मेरा पीर सियाल लजपाले मैं इवें गल नहीं कही ओ बेईमान आया ही नहीं अगर आ बंजे आ ते आज राती मदीने वाला मैनू अपनी जियारत करागे रहमतुल आलमीन नबी ने अपना वद्दोहा दा चेहरा विखाया ते मैनू किया मेरा ली जे कदे आ गया गम ना करी डरी नहीं कलम रखना तेरे जिम्मे लिखवाना मेरे ते मेरे रब दे जिम्मे उस अल्लाह अबू बकर उमर उस्मान अली दे आका दा चेहरा वेखिया सैयदा फातिमा दे बाबे दा चेहरा वेखिया ते कुर्बान जावा सैयद कहंदे कमली वाले इस सूरत नू मैं जाना खां जाना खां या जाने जहाना खां आलिम पीरे आरिफ पीरे सीना ना थरिया पहली बारी किया जाना ख्याल कीता मेरे लिए सिर्फ तेरी जान ते नहीं है ते जहाना दी जाने पर सीना ठरिया नहीं गल बढ़दी नहीं पई वजद विचार की अर्ज कीती सोनिया सच आखां के रब दी मैं शान आखां जिस शाने तो शाना सब बड़िया हबीबी या रसूल अल्लाह या सूरत इशाला पेशे नजर रहे वक्ती नजाते रोजे हशर विच कबर ते पुल थी मेरिया सजना गल सुनना मैं की पिया कहने पता उदो लगेगा जद रूह बर्बाद कर जाएगी धिया पुत्र रोंदे रह जानगे मामिया ते चाचिया ने रोंदा रह जाने नाल कोई नहीं जाएगा अंधेरी कोठड़ी होवेगी जिदे बुए परिया कोई नहीं गुप अंधेरी रात होवेगी फिर गम ना करी फिकर ना करी ताल टुटन ना देवी अपने नबी नाल तालक पीड़ा रख ले गम ना करी जिथे कोई नहीं आएगा उथे कमली वाला नबी आणगे कमली वाला करीम नबी आएगा त्रै सवाल होणगे कबर विच आण वालिया दस तेरा रब कौन है दीन केड़ा वी नबी कौन है सरकार कहंदे ने मैं आप आवां या मेरी तस्वीर दिखाई जाए मा कुंता तकूल फी हक हाजर रजुल इस जणिया जानना वे ए तकी तस्वीर फोटो तकिया पहचानना वे कुर्बान जावा आज के रसूल कहंदे मेरे को पूछया जाएगा ओए नबी दिया नाता पढ़न वाले हो ओए कुर्बान जावा ओ जवानो ओए नात वाले हो फरोग वाले हो नबी दी मोहब्बत वाले हो ओए जनाब यूरोपियन यूनियन वालो जवानो मुबारक होने गुलामे रसूल को पूछया जाएगा ते आपकी फरमान ने मेरे को पूछया जाएगा मैं कहवांगा आंख कहती है इन्हें एक बार देखा है अरे आंख कहती है ने एक बार देखा है पर दिल तो कहता है के परसों की शनासाई है अब कहती है एक बारी तक ये दिल कवेगा मैं साला तो जहनमा मेरे आला हजरत मुजद्दद दीनो मिल्लत इमाम अहले सुन्नत बोले आप फरमान ने कब्रे में हुजूर आए तो मैं आपके कदमों पे गिरूं घर फरिश्ते मुझे उठाएं तो मैं उनसे यूं कहूं ए फरिश्तों यार के पाए ना से अब क्यों उठूं मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते मर के पहुंचा हूं इस दिल रुबा के वास्ते नबी पाक दा
ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਏ ਤੇ ਕਬਰ ਦੀ ਗੱਲ ਬਿਆ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਗੁਲਾਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਦੱਸ ਦਿਓ ਮੈਦਾਨੇ ਮਹਿਸ਼ਰ ਬੜਾ ਡਾਡਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਨਫਸਾ ਨਫਸੀ ਦਾ ਆਲਮ ਹੋਵੇਗਾ, ਕੋਈ ਗੁਲਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੇ ਮਿਲ ਜਾਓਗੇ। ਫਰਮਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਤ੍ਰੈ ਮਕਾਮ ਨੇ, ਸੂਰਜ ਸਵਾ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਮਤ ਪਿਆਸੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪਿਆਸੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਆਬੇ ਕੌਸਰ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਮ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਪਿਲਾਉਂਦਾ ਹੋਵਾਂਗਾ। ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਜੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਮਿਲੋ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੋਵਾਂਗਾ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਦੇ ਅਮਾਲ ਤੋਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਦਰੂਦ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪੜੀ, ਸਲਾਮ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪੜੀ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਗਮ ਨਾ ਕਰੀ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪੜੇ ਹੋਏ ਦਰੂਦ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂਗਾ। ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਆ ਪੁੱਛੇ ਇਨਸੇ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਹੋਣੇ ਕੇ ਨਾਤੇ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਦੁਨੀਆ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਕੇ ਜਦੋਂ ਆਰਜ਼ੂ ਕਰੇਗੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਇਜ਼ਹਬੂ ਇਲਾ ਗੈਰੀ, ਇਜ਼ਹਬੂ ਇਲਾ ਗੈਰੀ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬੂਹੇ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਲੇਕਿਨ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਆਨਾ ਲਹਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਜੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਮਿਲੋ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪੁਲਸਰਾਤ ਤੇ ਹੋਵਾਂਗਾ, ਉਮਤ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਰਕਾਰ ਦੁਆ ਕਰਨਗੇ, ਰੱਬੀ ਸੱਲਿਮ ਉਮਤੀ, ਰੱਬੀ ਸੱਲਿਮ ਉਮਤੀ, ਰੱਬੀ ਸੱਲਿਮ ਉਮਤੀ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤੀ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦੇ। ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਇਸ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦਾ, ਆ ਫਰਮਾਤੇ ਰਜ਼ਾ ਪੁਲਸੇ ਵਜਦ ਕਰਦੇ ਗੁਜ਼ਰੀਏ ਕਿ ਹੈ ਸਦਾਏ ਮੁਹੰਮਦੀ। ਔਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਦੁਆ ਕੈਸੀ ਦੁਆ ਵੇ, ਆ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਇਜਾਬਤੀ ਨੇ ਝੁਕ ਕਰੇ ਗਲੇ ਸੇ ਲਗਾਇਆ, ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਸੇ ਜੋ ਦੁਆਏ ਮੁਹੰਮਦੀ, ਖੁਦਾ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਤੂੰ ਆਲਮੇ, ਖੁਦਾ ਰਜ਼ਾਏ ਮੁਹੰਮਦ, ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਰਾਹੇ ਇਲਾਹੀ, ਜਨਾਬੇ ਇਲਾਹੀ ਬਰਾਏ ਮੁਹੰਮਦ। ਨਾਤ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਹੈ, ਕਲਾਮ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਕਲਾਮ ਬੜੀ ਪਿਆ ਨਾਤ ਖਾਨ। ਅਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਬਣਿਆ ਨਹੀਂ, ਸਦਾਰਤ ਪੈ ਕਰਮ ਜਲਸੇ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਡਾਕਟਰ ਇਕਬਾਲ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿਹਾ, ਖੁਦਾ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਦੋ ਆਲਮ, ਖੁਦਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਰਜ਼ਾਏ ਮੁਹੰਮਦ। ਇਕਬਾਲ ਕੁਰਸੀ ਹੈ ਸਦਾਰਤ ਉੱਠ ਖਲੋਤੇ, ਪੁੱਛਿਆ ਯਾਰ ਕਿਹਦਾ ਕਲਾਮ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਅਖੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਇਹ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਵੀ ਪਾ ਲੈ, ਸਿਰਫ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਇਕਬਾਲ ਦਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਇਹੀ ਹੈ। ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਖੁਦਾ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਦੋ ਆਲਮ, ਖੁਦਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਰਜ਼ਾਏ ਮੁਹੰਮਦ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਤੂੰ ਯੇ ਹੈ ਜਹੰਨਮ ਕੀ ਆਤਿਸ਼ੀ, ਲਗਾਏ ਖੁਦਾ ਔਰੇ ਬੁਝਾਏ ਮੁਹੰਮਦ। ਅਪੀਲ ਵੀ ਆ ਕਰਨੇ, ਉਹ ਚੱਲ ਦਾੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਵੈਰੀ, ਕਿਸੇ ਦਾੜੀ ਮੁੰਨੇ ਨੀ ਮੰਨ ਗਿਣ, ਮਨ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਮੰਨ ਲੈ, ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੈਰੀ ਉਹਦੀ ਮੰਨ ਲੈ। ਕਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਤਮਾਸ਼ਾ ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਜਹਨਮ ਕੀ ਆਤਿਸ਼ੀ, ਕਲੰਦਰ ਦੀ ਬਾਤ ਏ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਦਾਗੇ ਸੁਜੂਦ ਤੇਰੀ, ਜਬੀ ਪਰ ਬਣਾ ਤੋ ਕਿਆ, ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਵਿਰਾਗ ਹਨ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਈ ਮੁਬਾਰਕ। ਉਂਝ ਬਾਈ ਉਂਝ ਵੀ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ, ਚਾਰ ਪੰਜ ਦੜੇ ਉਲੀ ਰਗੜੇ ਪੈ ਬਣਾ ਠੀਕ, ਉਹ ਫਰਾਡ ਧੋਖਾ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਬਾਤ ਪਿਆਰ ਕੀਤੀ, ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵੇਖ, ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਅਰੇ ਤਾਗੇ ਸੁਜੂਦ ਤੇਰੀ, ਜਬੀ ਪਰ ਬਣਾ ਤੋ ਕਿਆ, ਅਰੇ ਤਾਗੇ ਸੁਜੂਦ ਤੇਰੀ, ਜਬੀ ਪਰ ਬਣਾ ਤੋ ਕਿਆ, ਕੋਈ ਤੂੰ ਐਸਾ ਸਜਦਾ ਕਰ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਰਹੇ। ਕਿਸੇ ਕੀ ਇਕਬਾਲ ਕੋਈ ਉਹ ਜਿਹਾ ਸਜਦਾ ਵੀ ਹੈ? ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵਿਖਾਨਾ ਵਾਂ, ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਚਲਾ ਜਾ, 14 ਸਦੀਆਂ ਪਹਿਲੇ ਨਵਾਸੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਸਜਦਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਦੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅੱਜ ਵੀ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਚੱਪ
चप्पा चप्पा गवाही पिया देने कोई तो ऐसा सजदा कर के जमीन पर निशान रहे। तमाशा तो ये है जहन्नम की आतिशी लगाए खुदा अरे बुझाए मोहम्मदी। अजबी क्योंकि मैं इशारे तो नहीं किसे कीता लेकिन समझ गया सुनियो कुर्बान जावा तवज्जो करियो गौर करियो मैं की अर्ज़िया करने गोलड़े दा ताजदार सुनता रह गया। नबी आ गए कमली वाले आ गए ते जदों पहली बारी सूरत की अर्ज करदे ने सोने या सूरत इशाला पेशे नजर रहे वक्त नजाते रोजे हशर विच कबर ते पुरथी जद हो सी गुजर सब खोटियां थी सन तद खरिया अज सिक मित्रां दी वधेरी है क्यों दिलड़ी उदास गनेरी है लूनू विच शौक चंगेरी है अज नैना ने लाया क्यों छड़िया। ए बच्चा जरा बरतानिया ब्रैडफोर्ड तो आज सोनी रिदन पड़ी आला हजरत दिए नाथ कुर्बान जावा आप की फरमान ने हबीबी या रसूल अल्लाह किसे ने किया मेरे लिए आप कहने जाना खां जाने जहाना खां सानू भी दसो ना असी की आखिए ते की ना आखिए। फरमा मुरीदो सिर दिया पगड़िया ला के तसवर विच ले आके नबी दे दर तेरा की अदब नल कहो सुभान अल्लाह मा जमाला का मा अहसना का मा अकमला का किथे मेरी अली किथे तेरी सना मेरी अली है हुब्बे नबी है मेरी अली है हुब्बे नबी है मेरी अली। लहमों का लहमी जिस्मों का जिस्मी फर्क नहीं माँ बहन पिया मेरी अली तू कौन विचारा लिपट लशे ते औगुण आरा सिर ते चाके ए बांदा भारा लावे परीता शाह दे नाल मेरी अली है हुब्बे नबी कौन मेरी अली वीर मेरा मेरी अली सोना गौस जमाने जिस दे नाने दा पीर मेरा मेहर अली अपने अपने पीर सामने रख सो भाई चिश्ती हो कादरी हो सरवरदी हो नक्शबंदी हो हर किसी अपना पीर मुबारक हो पीर मेरा मेहर अली सारी गल तकदीरां दी ओए मदीने नू जांदी है गली तेरे पीरां दी पीर मेरा मेहर अली कोई जुल्फा छले वो छले ए सारा जागे बहु सोना मेरे मदनी तो थले वे थले पीर मेरा मेहर अली कोई दर्जने दबियां आंदा अरशां ते धुम पै गई। अगर मैं इंज कह दिया ते गलत नहीं होवेगा क्योंकि नॉर्वे च बैठा वा ठंडे मुल्क विच बैठा वा ये नवी मस्जिद बनी है तलवे हाल विच बैठी होया पीर मेरा मेहर अली कोई दर्जन नबियां दा ओए नॉर्वे मुल्क दे अंदर धुम पै गई आया सरे नबी है मेरी अली मेहर अली आओ सद लाने आ ताजदारे गोला दी जबान विच मदीने वाले आका दी बारगाह विच अर्ज करदे ने हबीबी या रसूल अल्लाह सार बना मेहरी बना राहिया शाला जी में है
जुल्फों वालिया फजरे चेहरे वालिया हजरत साहब बैठे हुए ने इधर जौक वाले हजरात बैठे हुए ने जी शाह साहब पहले पढ़ गए जी एक दोस्त मेरे कन्ने प्या के सिद्दीकी साहब ये भी तुसी भी जरा थोड़ी ठुमरी लावे हो हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद जी गल की अपने आका नहीं दिता दारे गोला भी दम दी गुलाम फरीद जी तक कोर्ट बैठा लड़े अर्ज करते ने हबीबी या रसूल अल्लाह एक बारी लंघिया तू साडी जाते मैं जारियां करे सूस कालाते कमली वाले मेहरबानी फरमाओ फरीद दी झुग्गी विच आ जाओ अगर तुसी आ गए ते फरीद दी डोका बात हो जाएगी मेरी गोट वस पवेगी चार चन लग जाणगे ते सोणिया जे कदे मेरा नबी आया मैं की करांगा सुनो नारवे वालो ओ मेरे मुसलमान वीरो ख्वाजा गुलाम फरीद कहंदे ने कमली वाले जे तुसी आ गए हो सकदे अज राती तेरी अख लगे ते मदीने वाला आ जाए इस नीयत नाल अर्ज करदे ने कमली वाले या फुल पान मिश्री लाचियां मंगे सू अतरी गुलाबे मल मल धमे सू सराकी जी कमली वाले तुसी आए ना मैं फुल पान मिश्री अपने नबी पेश कर सा फुल पान मिश्री लाचियां मंगे सू अतरी गुलाबे मल थमे सू हबीबी या रसूल अल्लाह मेहंदियां लवे सू सेहरे पवे सू ते कोलों भवे सू बनड़ा बना के या रसूल अगर तुसी आ गए ते मैं अपने नबियां मेहंदियां लवासा सेहरे पवासा ते मराज बना के दूल्हा बना के अपने कोल पवासा जी गुलाम दी अकीदत देखो अगली गल सुनियो कमली वाले हुण तां वैरायटियां पवन जी कोट पवन कपड़े नवे चल गए पुराने जेड़े बाबे बैठे हो भाई पुराने तको जेड़े मैंने हुण एक दो चोले च आयो जी जी उस जमाने नी गल हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद कहंदे हबीबी या रसूल अल्लाह ढाके दी मल मल जयपुर दे जीरे लख लाल नीलम ते पुथरा जीरे अगर मेरा नबी आ गया मैं अपने नबी आ ठाके दी मल मल दा कुर्ता दियांगा ते जयपुर दी पग बनवावांगा कमली वाले आ ठाके दी मल मल जयपुर दे चीरे लख लाल नील में ते पुखरा जीरे कमली वाले आ उज ते गरीबा नौजवानों ना फरोग लियो मुबारक होने तोड़े वसैल नहीं हैं लेकिन तोड़े सीने में रसूल अल्लाह की मोहब्बत है इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह कमली वाले मैं गरीब जरूर हाँ पर सोने जो दियांगा रजा के दियांगा ढाके दी मल मल जयपुर दे चीरे लख लाल नील में ते पुखरा जीरे कमली वाले उंज ते गरीबा पर दिल ते अमीरे जो ची जिटे सूटे सू रजा के कमली वाले मैं सुने सुलेखा यूसुफ नाल प्यार करदी सी दिहाड़ी विच दा जोड़े देंदी सी ते कदे यूसुफ गल ना मनन ते नाराज हो जांदी सी कमली वाले मेरा सुलेखा वर्गा प्यार नहीं मैं कोट मिठण दा फरीदा सोणिया तू देसी अरब विच रहने अगर मेहरबानी हो गई करम नवाजी हो गई गरीब दी झुग्गी ते तू आ गया ते मैं की करांगा कमली वाले डेह विच पवे सू सह सह मैं जोड़े हाथी न रखसू रुस पासू तोड़े या रसूल अल्लाह दा जोड़े दे नहीं मैं अपने नबी या सौ जोड़ा दे
जिन्हां अखां चों आंसू आए ने नबी दी मुहब्बत विच अल्लाह कबूल फरमाए। कमली वाले आता जोड़े दे के नाराज भी होंदी सी, मैं 100 जोड़ा भी दे के कमली वाले तुहाडा नाराज होना मैं दिल ते भी नहीं रखांगा। कमली वाले आटे विच पवैसू सैसे मैं जोड़े हाथी न रखसू रुस पोसो तोड़े। और कमली वाले राती धमेसू दे दे मरोड़े खीरे पिले सू निद्रों उठा के। यासर भाई तेरे भी मुबारक हो। चौधरी तू ही उलमा नाथ खाना नहीं खिदमत करना के रसूल ने गुलाम उठ उठ के राती चावा पिवाना ते सवेरे उठ के हबीबी या रसूल अल्लाह राती हुजूर करम नवाजी मेरा या रसूल अल्लाह राती धमेसु कमली वाले मैं राती अपने नबियां मुठियां भी बरसा ते अपने नबियां खीर भी पिला सा। हबीबी या रसूल अल्लाह देह विच पवैसु सै सै में जोड़े आथी ना रखसू रुस पोसो तोड़े। और राती धमेसु दे दे मरोड़े खीरे पिले निद्रों उठा के। एक बारी लंघिया मेहरबानी करो एक बारी करम नवाजी हो जाए। कमली वाले जे तुसी आ गए मेरे सोने जे आन तो बाद तुसा कहना है बस फरीदा मैं जा रहा वहां हुन टाइम कोई नहीं दूजे गुलाम कोल जाने। ते कमली वाले अगली गल वे फिर मैं जान कोई नहीं देना मैं नहीं तुहानू जान देना। पर कमली वाले मेरी जुरत किवें वे तू नबी आ मैं उम्मती आ। कमली वाले तू आका में मैं गुलाम आ मैं ताबेदार आ तू इमाम है मैं मुक्तदी आ गुलाम दी की जुरत है अपने आका नू रोके। पर कमली वाले मैं कोशिश जरूर करांगा फरीद की करोगे अल कर देने। कमली वाले जोरे जे वैसो वन्यन ना देसू कल पा पलड़ू मिनता करे। या रसूला जे तुसी जोरे गया ना तो मैं अपने गले च पटका पाके मैं सग बन के कुत्ता बन के मैं गुलाम बन के कमली वाले तुहाडी मिन्नत करांगा। जोरे जे वैसो वन्यन ना देसू कल पा पलड़ू मिनता करेसू। और इवें मैं क्यों हप्पा पिया मारा खुद देख गिने सो आपे आके। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह एक बारी लंघिया तू साडी जाते मैं जारियां करे सू सिक्का लाते। ये असां तुसा हाजिर ओ नाजिर मौके ना गवाह गवाह बना के खुशखबरियां देने वाला डरावने वाला नेकों को खुशखबरियां देने वाला और गुनागारों को अल्लाह के अजाब से डराने वाला महबूब असां तुसा रोशन चराग चमकना होया सितारा बना के दुनिया दे दीजिए। अगर वक्त की ज्यादती हो गई हो तो मैं इसकी भी माफ़ी चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको इज्जत दे। मैं खदीब साहब मुफ्ती साहब आपसे भी जी बड़ी ये बड़ी मोहब्बत वाले लोग हैं सब मैं फिर आखिर में माफ़ी चाहूँगा जी। कुछ उलमा के मुझे नाम आते हैं कुछ के नहीं आते, मैंने इसलिए किसी दोस्त का नाम नहीं लिया कि कुछ नाराज़ ना हो जाए। ये सब मेरे लिए मोहतरम है। मैं आपसे भी गुजारिश करूँगा आप इन्हें मुकद्दस रखें मोहतरम रखें इसलिए कि ये रसूलुल्लाह के तरके के वारिस हैं। ये उलमा हुजूर के तरके के दीन के वारिस हैं। मुसल्ले रसूल पर खड़े होने वाले हैं। इनका कोई मुकाबला नहीं है। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे हुजूर की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। अल्लाह खात्मा ईमान पर फरमाए। मैं क्योंकि पहला मेरा इस मुल्क का दौरा है
तो मैंने ये मस्जिद भी देखी है, बड़ा खूबसूरत इन्होंने दोस्तों ने डिज़ाइन माहौल के मुताबिक बनाया। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। इस मस्जिद को चलाने वाले यानी इंतज़ामिया के दोस्त जो है, अल्लाह ताला उनको भी खैर बरकत नसीब फरमाए। और मसाजिद से भी मुझे मेरे कई बुज़ुर्ग हैं जिनका मैं नाम जानता हूँ, पाकिस्तान से भी मुझे पता है, आज मुलाकात हुई है। तो मैं इनसे कह भी रहा था कि पतनी सर्दी है या क्या वजह है, 4-5 दिन मुझे हो गए, तो शायद मैं ब्रेक हो गया हूँ या आप ब्रेक हुए हैं। अल्लाह ताला इनको इज़्ज़त दे, खुदा खैर व बरकत नसीब फरमाए। अल्लाह भाई इमरान आपकी टीम को मेरी इससे बड़ी इसादे मेरे जुमले जी, जितने भी तुसी हजरात आए हो, दूर तो आए हो, करीब तो आए हो, मोहब्बत आले हो, प्यार आले हो, इखलास आले हो, ये मुल्क दयारे गैर है। इस वक्त पूरी दुनिया से तुसा पता मुसलमानों के खिलाफ जो स्टैंड चल रहा, ये एक एक एक, एक आवाज़ है कि ये लोग शायद कोई दाढ़ी वाला भी देखे तो ये कहते हैं कि शायद ये दहशत गर्द है, ये ऐसा है वैसा है। ऐसी बात नहीं है। मेरी आपसे गुजारिश है कि जिस गली मोहल्ले इलाके से गुजरे, जिस मुल्क से गुजरे, कोई ये ना कहे ये शैतान जा रहा है, बल्कि आवाज़ है ये बंदे रहमान जा रहा है, अल्लाह का बंदा बन, अल्लाह के बंदे बन जाए। कोई ये ना कहे ये डाकू है, ये कातिल है, ये दहशत गर्द है, ये बारूद वाला है, बल्कि नहीं, आवाज है ये तो मोहम्मद पर दरूद वाला है। बारूद वाले ना बने, भाई को ना काटे, दुश्मन ना बने, बल्कि मेरे नबी की जिंदगी को पढ़े। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फाते बनकर मक्के में आए तो लोगों ने कहा आज तो सख्त बदला लिया जाएगा, आज तो मारे जाएंगे। रसूलुल्लाह ने कहा मां गाला करने वाले हो, जादूगर करने वाले हो, दीवाना आखने वाले हो, आज मेरे को के तवक्को रखने हो, मैं के करसा तुहाड़े नाल। उन्हें क्या कमली वाले कदे अपनियां करनियां दे वजह ना जो कुछ असा तेरे नाल कीता ता अंजाम तो बहुत भयानक नजर पियाना, पर तेरे चेहरे वाल तकने आते तेरे तो ज्यादा रहमतुल लिल आलमीन कोई नजर नहीं आ। उस नबी का हम आज मिलाद मना रहे, उसकी बर्थडे मना रहे, खुशी का इजहार कर रहे हैं। सुनिए रसूल फरमा के याद कर सो, आज के दिन जेड़ा कलमा पढ़ ले सी माफी। कई लोग मुंह जोड़े उन्होंने कहा वाह ये तो फिर कलमा पढ़ा ऐसा नबी मना था माफी है। दिलों के भेद जानने वाले नबी ने कहा कोई जबरदस्ती नहीं है, अगर कलमा नहीं पढ़ना चाहते ना पढ़े, बैतुल्ला में आ जाए माफ कर दिया जाएगा। फिर भी कुछ लोग बोले बैतुल्ला क्यों मना जी, पहले तो साढ़े खुदा टंगे में सुनो तो मोहम्मद करीम दा छोड़े गिरा छोड़े, हूं तो साढ़ा खुदा तो बैतुल्ला कोई नहीं, हूं क्यों खाने काबे बना। सुनिए सुनिए ये है दीन, ये है इस्लाम, ये है मेरे नबी का पैगाम। रसूलुल्लाह के आप पहले शर्त कलमा पढ़ो, नहीं बैतुल्लाह में जा जाओ, नहीं आना चाहते हो क्योंकि इसको मैंने बुतों से झूठे खुदाओं से पाक कर दिया है, नहीं आना चाहते तो कोई बात नहीं है, मक्के में सबसे बड़ा जो मेरा दुश्मन है, बल्कि वो तो हुजूर की कैद में था, असीर हुआ था, कांप रहा था, लेकिन देखिए हुजूर की पेशकश देखिए, ये मैं मसला बयान कर रहा हूं हदीस की रोशनी में। रसूल ने कहा मक्के में सबसे बड़ा जो मेरा दुश्मन है, आज के दिन उसके घर में भी अगर कोई पनाह ले लेगा तो मोहम्मद उसे भी माफ कर देगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये हमारे नबी का दीन है, सीखे इसको, बर्दाश्त करना सीखे, मोहब्बत सीखे, अखुवत सीखे, वड्डे ना अदब करो, छोटे दे शफकत करो, नमाज नहीं जिथे भी आए वो पाबंदी कीता करो, जुल्म ज्याती ना करो, किसी ना हक ना मारो। अल्लाह की जान दिवनी ने, जिंदा रहो तो ऐसे कि हर शख्स एहतराम करे, मरो तो ऐसे कि दुश्मन भी तुम्हें सलाम करे। अल्लाह सबको इज्जत दे, खुदा सबको खैर बरकत नसीब फरमाए। चंगी मंदी, चंगी मंदी सजना कोलो सवारी हो जांदी, पर यार यारां दा गिला नहीं करदे, हुंदी असल प्रीत जना दी। अगोलटियां चाला चल दे,
गिले करने मौलवी साहब फलाने भी मैं नारवे जाता है फलाने भी मैं आंदा है पर इंज कर गया सबा ने पुत्र मित्र नहीं बनने तोड़े चुलियां दुध पिलाइए ये वक्त नहीं मैं अर्ज करी हाँ आखिरी जुमला हजरत मियां साहब फरमांदे ने चादर फटे ते ओए लगे तरो अंदर फटे की सीड़ा जग रुसे ते हो वे गुजारा पर सजना बाज की जीना बिन तकलीफों ओ नहीं मिले दे जड़े होंदे मैं में दिलां दे पिछली उम्र ते वक्त बुढ़े पा ओ जाग पया सब पीड़ा इत्थे असर हुण न करन मुहम्मद ओ सौंफ जवैन हरीड़ा खड़कन हड्डियां झुक गया लक तेरा पर अजे भी बदियों बाज नहीं आया वाए मर्द दलेरा फजर वेले दिए कालिए कोले ना बोल गमा दी बोली ना बस तेरे ना बस मेरे ओए लिखिया पे गया झोली ना बस तेरे ना बस मेरे लिखिया पै गया झोली यार जिंदा सोबत वाला।